दोस्तों चलिए बनाते हैं आज कॉर्न चाट। ये बहुत आसान है बनाना और बहुत ही इजी स्नैक है। ये आप इवनिंग में खाओ, मॉर्निंग में खाओ, मतलब कभी भी खा लो, ये बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, कॉर्न डालना है आपको पानी में, इसको बॉईल कर लेंगे। यहाँ पर मैंने हल्दी डाला है और इससे बहुत अच्छा कलर आ जाएगा कॉर्न में, एकदम येलो। ठीक है, उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे बाउल में। स्टेन करने के बाद उसमें डालेंगे हम चाट मसाला, इसको एकदम चटपटा बनाने के लिए। और फिर इसमें डालेंगे हम चिली फ्लेक्स। अगर आपको स्पाइसी पसंद हो तो ज़रूर डालना चिली फ्लेक्स। उसके बाद हम इसमें डालेंगे ब्लैक सॉल्ट, काला नमक। फिर डालेंगे इसमें काली मिर्च पाउडर। फिर डालेंगे कश्मीरी मिर्च। फिर डालेंगे इसमें लेमन। देखो लेमन जो है आजकल बहुत महंगे, तो मैंने ना हाफ़ ही डाला है। ठीक है, तो आप भी सोच समझ कर डालना। और इसमें डालेंगे मेल्टेड बटर और फिर इन सबको अच्छे से कर लेंगे मिक्स करने के बाद